देखिए इन छोटे छोटे प्यारे जानवरों को, ये कितना मजा कर रहे हैं। ये कुत्ते का बच्चा कैसे उछल कूद रहा है जैसे उसे कोई जादू मिल गया हो। और ये बिल्ली का बच्चा गेंद के साथ खेलते हुए कितनी शरारती लग रही है। अरे वाह, ये खरगोश का बच्चा तो गोता लगा रहा है। क्या आप भी इनके साथ खेलना चाहेंगे? जानवरों के बच्चे हमेशा हमें हंसाने का कोई न कोई तरीका ढूंढ ही लेते हैं। इनके मस्ती और शरारत भरे पल हमें भी बच्चों जैसा बना देते हैं। आइए इनकी मस्ती का मजा लीजिए और खुद भी मुस्कुराइए।